ये जो पब्लिक है ये सब जानता है। एलजी साहब को बुलडोजर चलाना होता तो जब एलजी साहब की हुकूमत थी तब बुलडोजर चलता। आज तो मोहतरम उमर अब्दुल्ला साहब की हुकूमत है, तो अब बुलडोजर एलजी साहब के पास नहीं है। जो एलजी साहब के पास बुलडोजर होता था वो अब आज तो मोहतरम उमर अब्दुल्ला साहब की हुकूमत है। जब जम्मू में एक सहाफ़ी के घर बुलडोजर चला तो मैंने मोहतरम एलजी साहब से बात की थी, तो उन्होंने कहा बुलडोजर उनके पास नहीं है आज। जो एलजी साहब के पास बुलडोजर होता था वो अब